एक घने रहस्यमयी जंगल में, जहां सूरज की किरणें भी मुश्किल से जमीन को छू पाती थीं, वहां कई जानवर मिलजुल कर रहते थे। शेर राजा, हाथी मोतू, भालू बलराम, हिरण चीकू, बंदर चंपू और लोमड़ी रूबी। सबका अपना काम था, पर सब एक दूसरे का ख्याल रखते थे। शेर राजा सिर्फ जंगल का राजा नहीं, सबके दिल का राजा भी था। वह किसी पर अपना हुक्म नहीं चलाता था, बल्कि सबकी मुश्किलों में साथ देता था। लेकिन जंगल की शांति ज्यादा दिन टिक नहीं पाई। एक दिन अफवाह फैली कि शेर राजा जंगल के खजाने को अकेले हड़पना चाहता है। यह बात बाज बब्बर ने छुपकर जंगल में फैला दी। बाज चाहता था कि जानवरों में लड़ाई हो और वह जंगल पर राज करे। गलतफहमियां फिर एक दिन भयानक खतरा आया। पास के जंगली घाटी से भूखे भेड़ियों का झुंड जंगल पर हमला करने आ गया। भेड़िए गुस्से में चिल्लाए, आज पूरा जंगल हमारा होगा। सारे जानवर डर गए। किसी को समझ नहीं आया क्या करे। उसी समय शेर राजा दौड़कर आया और दहाड़ा, मेरे रहते कोई मेरे परिवार को छू नहीं सकता। शेर अकेले भेड़ियों से लड़ पड़ा। भालू बलराम, लोमड़ी रूबी और हिरण चीकू दूर से देख रहे थे। धीरे धीरे उन्हें एहसास हुआ, इतने बड़े खतरे में भी शेर सिर्फ उनकी रक्षा कर रहा है, खुद की नहीं। हाथी मोतू चिल्लाया, दोस्त खतरे में हो तो खड़े रहना गुनाह है, हम भी उसके साथ लड़ेंगे। फिर पूरा जंगल एक साथ लड़ पड़ा। भालू ने रास्ता रोका, हाथी ने भेड़ियों को दूर फेंका, बंदर ने पेड़ों से छलांग लगा लगा कर उन्हें घेरा और आखिर में लोमड़ी रूबी की चालाकी से भेड़ियों की हार हो गई। जंगल बच गया, लेकिन शेर आंसू भरी आंखों से बोला, मैंने कभी किसी पर शक नहीं किया। काश तुम सबने भी मुझ पर भरोसा रखा होता। सारे जानवर शर्मिंदा हो गए। लोमड़ी रूबी शेर के पैरों में सिर रखकर बोली, गलतफहमी ने हमें बांट दिया। माफ करो राजा, हम ही गलत थे। शेर मुस्कुराया और बोला, गलती करना बुरा नहीं, गलती मान लेना सबसे बड़ी जीत है। उस दिन के बाद से जंगल में एक नया नियम बना, बिना सच जाने किसी पर शक नहीं किया जाएगा और जो अपने हैं उन पर भरोसा कभी नहीं टूटने दिया जाएगा। और फिर से जंगल में हंसी, प्यार, मस्ती और एकता लौट आई। सब भूल गए कि राजा कौन है। सब याद रखे कि परिवार कौन है।